अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू लीड टेक। आज हम करेंगे अनबॉक्सिंग रेडमैक्स EXO स्पेशल एडिशन केस की। फ्रेंड्स, नॉर्मल प्राइस के अंदर एक बहुत अच्छा केस है ये। दो इट इज़ अ लाइट वेट केस, बिल्ड क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है इसकी, जो महंगे केसेस हैं उनकी जैसी इसकी बिल्ड क्वालिटी नहीं है, बट दो इट्स अ गुड केस। वेंटिलेशन इस केस की अच्छी है। अगर आप नॉर्मली बिल्डअप कर रहे हैं तो वेंटिलेशन इस केस की बहुत अच्छी है। इसमें जो है वो EXO स्पेशल एडिशन के अंदर एक इन्होंने कार्ड रीडर दिया हुआ है जो कि फ्रंट पे माउंटेड है, बिल्कुल टॉप पे जहाँ पे स्टिक लगता है उस जगह पे इन्होंने वो दिया है। और फ्रंट लुक भी काफ़ी एग्रेसिव है इसका, दूर से पड़ा हुआ आपको ऐसा फील नहीं कराएगा कि ये एक सस्ता केस है। तो आइए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। सबसे पहले आपने बॉक्स को ओपन किया था, आप इस बॉक्स को उल्टा कर देंगे और उसके बाद आप इसमें से केस को बाहर निकाल लेंगे। फ्रंट आपके सामने होगी जब आप केस को बाहर निकालते हैं। इसके बाद इस केस के जो फीचर्स हैं वो मैं आपको बताता हूँ। देखें, फ्रंट लुक आपने देखा है, अच्छा फ्रंट लुक है इस केस का और काफ़ी एग्रेसिव लुक दिया है इन्होंने इस केस के अंदर। और सबसे अच्छी जो चीज़ है वो यही है कि ये लाइट वेट है, आप इजीली इसमें कोई भी सिस्टम बिल्डअप कर सकते हैं। और केस बिल्ड करने के बाद जो है ये नॉर्मल केसेस की तरह हैवी हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये इसका फ्रंट है। देखें, टॉप पे मैंने आपको बताया दिस इज़ जो है वो कार्ड रीडर है। USB 3.0 फ्रंट पे दी है, 2.0 दी हुई है इन्होंने। और साइड पे इन्होंने ये ग्लास टाइप का लुक दिया है इन्होंने। तो इट्स अ प्लास्टिक, लेकिन ये आपको ग्लास लुक देगा। तो अगर आप RGB फैंस अगर लगाते हैं या स्ट्रिप लगाते हैं तो काफ़ी एग्रेसिव लुक आएगा इसके केस का। हम इसके साइड्स को अब हम ओपन करते हैं। अंदर से केस ऐसा है, देखिए USB 3.0 कनेक्टर दिया हुआ है, इसके साथ साथ कार्ड रीडर के कनेक्टर्स हैं और बाकी सारा सामान भी इसके साथ है। फ्रेंड्स, इस केस में नीचे जो है यहाँ पर B फैन लगेगा, यहाँ पे PSU नहीं आएगी और उसके लिए भी स्क्रूज वगैरह दिए हुए हैं। अब हम इसका फ्रंट जो है उसको ओपन करते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ ये फ्रंट को हटाने के बाद ये केस कैसा आता है। इसके अंदर जो है वो इसका क्लिप होता है, उसको आप पुश करके इसको आप फ्रंट से आप खींचेंगे तो ये केस ओपन हो जाएगा लाइक दिस। देखें, ऑलरेडी माउंटेड है एक फ़ैन इसके अंदर। इट्स LED फ़ैन, नॉट RGB फ़ैन, इसको आप ध्यान में रखिएगा। RGB फ़ैन आजकल बहुत कॉस्टली होते जा रहे हैं, कंट्रोलर के साथ तो खैर बहुत महंगे हैं, आप नहीं परचेज़ कर सकेंगे। और इस केस के अंदर उन्होंने सिर्फ एक फ़ैन दिया है। इसकी बैक पे एक छोटा फ़ैन लगता है, फ्रंट पे 2 फ़ैन लगते हैं और एक फ़ैन बॉटम में लगता है। कम प्राइस के अंदर इट्स अ गुड केस। ये साइड का इसका थोड़ा सा जो पैनल है वो इसके क्लिप्स में से निकला हुआ था, प्री बिल्ड में ऐसा ही आता है सिस्टम, तो वो थोड़ा सा उसकी सेटिंग और एडजस्टमेंट अगर निकली हुई हो तो उसके क्लिप्स सीधी करके आपने सेट कर देनी है, तो वो सेट हो जाएगा ग्लास, जैसे कि ये मैं भी कर रहा हूँ। जैसे ये आप क्लिप सेट करेंगे तो ये इसका जो प्लास्टिक पैनल है ये बिल्कुल बेहतरीन फिट हो जाएगा। फ्रंट पे जब आप इसमें LED फ़ैन लगाएंगे तो इसका लुक, इसके फ्रंट में जो जाली है जो ब्लू कलर की इन्होंने दी हुई है, इट्स अ ग्रिल। इस ग्रिल से ये सक्शन भी करेगा और इसमें से आपको लाइट भी नज़र आएगी। और अगर आप इसमें फ्रंट पे यहाँ पे 2 RGB फ़ैन लगाते हैं तो साइड पैनल से भी बड़ा ज़बरदस्त RGB का लुक आएगा इस केस का। लेकिन इसमें यही फ़ायदा सिर्फ यही है कि आप नीचे एक RGB फ़ैन लगा लें, क्योंकि जो ऊपर वाला फ़ैन है उसकी बैक पे हार्ड ड्राइव्स आ जाएंगी, वो हार्ड ड्राइव्स को कूल दे रहा होगा। तो सिर्फ एक RGB फ़ैन आप लगा सकते हैं इसमें फ्रंट में और एक आप बॉटम में लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये केस था आपके सामने। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।